6283 का एक एम्पलीफायर मशीन है और चल नहीं रहा है मशीन जो है। इसी इनपुट करके देखूंगा यहाँ पर चल रहा है या नहीं। अभी जो है मशीन में कुछ भी नहीं आया, तो पावर का जो स्विच है यहाँ पर ख़राब है और सिर्फ शॉर्ट कर दूंगा स्विच को जो है। देखिए एसी लाइन देके देखूंगा यहाँ प्रॉब्लम क्या है। मशीन में भी लाइन भी आ गया पर बीटी पैनल ब्लिंक कर रहा है। स्पीकर जो है इनपुट करूंगा, स्पीकर मैंने इनपुट कर दिया लेकिन कुछ भी काम नहीं कर रहा है। कार्डिएटर इनपुट करता हूँ, कुछ भी साउंड नहीं आया। एक ट्वीज़र ले लूँगा और ट्वीज़र से आईसी का इनपुट जहाँ पर है इनपुट से देखूँगा यहाँ पर जो साउंड आ रहा है या नहीं। ठीक, जो इनपुट है कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। थोड़ा सा मेरा जो स्पीकर जो कनेक्टेड जो है यहाँ पर मैंने सोल्डरिंग कर दिया था, आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने सोल्डरिंग कर दिया था। इसका शायद दिक्कत होगा, यहाँ पर थोड़ा सा जंग रास्ट लग गया इसलिए प्रॉब्लम हो रहा है। बस डायरेक्ट बोर्ड पे लगा दूंगा जहाँ पर जा रहा है ये वायर। एक ग्रीन वायर पे सोल्डरिंग कर देता हूँ, जहाँ पे आउटपुट है मैं सोल्डरिंग कर देता हूँ और एक ग्राउंड पे दे दूंगा। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो जो येलो जो वायर है यहाँ पर ग्राउंड पे है, देख सकते हो। दोनों पॉइंट को देने के बाद मैं लाइन दे दिया और यहाँ पर लाइन भी आ गया। अभी मैं क्या करूँगा, आईसी का जहाँ पर इनपुट है यहाँ पर यूट्यूब इनपुट जहाँ पर देख सकते हो, यहाँ से जो इनपुट जा रहा है चेक करूँगा। सुन सकते हो यहाँ पर जो है साउंड आ रहा है। आईसी जो है ये अच्छा है, साउंड भी आ रहा है। इन ड्राइव भी इनपुट कर दिया, कुछ भी नहीं चल रहा है। पर प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम जो है शायद इस बोर्ड में भी प्रॉब्लम हो सकता है, यहाँ पर जो बीटी पैनल है यहाँ पर भी प्रॉब्लम हो सकता है, और नहीं तो टीसी जो है 22 का जो टीसी है 22 के जो यहाँ पर टीसी लगा हुआ है यहाँ पर भी प्रॉब्लम हो सकता है। चेक करूँगा यहाँ पर शॉर्ट करके ट्वीज़र से इस्तेमाल शॉर्ट करके यहाँ पर चेक करूँगा। देख सकते हो यहाँ पर साउंड आ रहा है। ठीक है, यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर टीसी को खोल के नया टीसी जो है मैं लगा दूंगा। यहाँ पर पहले जो है देख लेता हूँ मेरे पास टीसी है क्या नहीं। ठीक है, यहाँ पर 22K के अंदर और जो वॉल्यूम का जो टीसी इस्तेमाल किया जाता है यहाँ पर ज़्यादातर 47K का अंदर रहता है। 100K के देने के यहाँ पर कुछ वोल्ट में कुछ यहाँ पर बोर्ड पे कुछ हार्मफुल दिक्कत आ सकता है, इसलिए मैं देखता हूँ पहले मेरे पास टीसी है क्या नहीं। यहाँ से एक टीसी ले लूँगा। हंड्रेड के का ये टीसी है, मुझे लगता है मेरे पास 47 का कुछ भी टीसी नहीं है। मैं चेंज कर दूँगा आपको दिखाने के लिए कि मैं ये जो वाला टीसी है मैं यूज़ करूँगा। ठीक है, ये वाला जो टीसी है 100K के अंडर है। हाँ, यही टीसी को यूज़ करूँगा। पहले जो टीसी है खोल लेता हूँ। फाइनली क्या है, मुझे 47K मिल गया है। अभी जो है ये 100K मैं नहीं लगाऊंगा, पर 47K मिल गया है। यहाँ पर क्या है, बोट के लिए अच्छा रहता है ये 47K, और 100K थोड़ा सा हार्मफुल हो जाएगा। लाइन करके मैं टीसी को लगा देता हूँ और पोटेंशियोमीटर है मैंने अच्छी तरह से लगा दिया। ठीक है, अब देख सकते हो मैंने टाइट से लगा दिया, और यहाँ पर जो नॉब है इसका मैं नॉब भी लगा देता हूँ। मैं यहाँ से सोल्डरिंग जो है यहाँ से हटा के मैं यहाँ पर लगा दूंगा और प्ले करके देखूंगा गाना चल रहा है या नहीं। ठीक है,
प्ले करके देखूँगा यहाँ पर गाना चल रहा है या नहीं। ठीक है, मेरे पास NCS का कुछ भी गाना नहीं है, इसलिए कॉपीराइट आ सकता है। मैं थोड़ी ही चलाऊँगा और देखूँगा। ठीक है, देख सकते हो लाइन आ चुका है। Play by USB drive. और प्ले नहीं कर सकता। यहाँ पर क्या है, कॉपीराइट इशू आ जाएगा, इसलिए मैं और प्ले नहीं कर सकता। आप भी ऐसे काम कर सकते हो। पहले स्टेप बाय स्टेप आपको जाना है। पहले आईसी के साथ कोई प्रॉब्लम है कि आपको चेक करना है, इनपुट पर ट्विज़र रख के या कुछ इनपुट देखकर आपको चेक करना है। उसके बाद इसका BT पैनल, बहुत ज़्यादा कुछ काम नहीं है यहाँ पर। ठीक है, चलिए गुड बाय, मिलते हैं और किसी वीडियो में।